और बड़े गांव खामनी में आप लोगों के बीच में इस जनसभा में नुक्कड़ सभा की अध्यक्षता कर रहे सम्मानीय अध्यक्ष जी परम आदरणीय उदय प्रकाश मुखिया जी, इस कार्यक्रम के आयोजक संयोजक हमारे बड़े भाई श्री हरवीर सिंह यादव जी, मंच पर उपस्थित और हमारा बहुत बहुत सम्मान किया उन सभी महानुभाव, सम्मानित हमारे प्रतिष्ठित सम्मानित आदरणीय प्रवीण यादव जी, एडवोकेट साहब, आदरणीय वीरेंद्र सिंह जी, आदरणीय श्यामवीर सिंह जी, आदरणीय श्री प्रकाश यादव जी, आदरणीय सत्यप्रकाश यादव जी, आदरणीय वीरेश कुमार यादव जी, आदरणीय राकेश जी, आदरणीय अंजना जी, आदरणीय वीरेंद्र बघेल साहब, आदरणीय राम प्रकाश साहब, आदरणीय आसाराम साहब जी, आदरणीय विजयपाल यादव जी मिलिक, आदरणीय वीरेंद्र यादव जी मिलिक, आदरणीय विजेंद्र यादव जी मिलिक, आदरणीय कृष्ण यादव जी मिलिक, आदरणीय महेंद्र सिंह साकी जी, आदरणीय उदयवीर यादव जी, आदरणीय महम्मद साहब दिवाकर, आदरणीय कश्मीर सिंह यादव और आदरणीय डॉक्टर अवधेश साकी जी, मैं इन सब लोगों का बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं और प्रणाम करता हूं। इसी के साथ हमारे साथ चल रहे हमारे इस काफिले में छोटे भाई हुसैन जी, अरविंद जी, सम्मानित हमारे इस काफिले में चल रहे सभी प्रधानगण, पूर्व प्रधानगण, बीडीसी गण और हमारे बहुत पुराने साथी आदरणीय बड़े भाई पालीवाल जी यहाँ मौजूद हैं, हमारे बहुत पुराने साथी हैं। मैं दुष्यंत जी से चाहूँगा कि एक बार उनको माला पहनाकर जरूर सम्मानित करें। आदरणीय महिपाल जी, आदरणीय आदेश जी, समीर जी, कटेना से हमारे बहुत सारे लोग हैं, आदरणीय बंटू जी, आदरणीय जामई से हमारे बहुत साथी और जुझारू साथी मनोज जी के भाई, मनोज जी आज आए नहीं आए ना? हाँ, संतू श्यामवीर सिंह यादव मिलिक, श्री प्रकाश यादव, श्री प्रकाश यादव, सत्य प्रकाश यादव, वीरेश कुमार यादव, जो हमारे मुख्य अतिथि के रूप में पधारे भाई इंजीनियर राजीव यादव से मैं निवेदन करूंगा कि वो हमारे सभा में मुख्य अतिथि के रूप में मंच पर उपस्थित हो और इनका स्वागत हमारे